तो भाई आप लोग सुबह कार स्टार्ट करते हैं, ये गलती एकदम मत करना। तो देखो, सबसे पहले जब हम कार स्टार्ट करते हैं तो आरपीएम 1 के ऊपर रहता है, जैसे कि आप लोग मेरी गाड़ी में भी देख पा रहे हैं। तो अभी हम लोग को इसको सेटल डाउन होने का वेट करना पड़ेगा, क्योंकि आरपीएम 1 के हाई है। इसको हम लोग जैसे कि कोल्ड स्टार्ट प्रोसेस बोलते हैं। तो जब 1 के ऊपर रहता है तो जो गाड़ी का ऑयल होता है वो सर्कुलेट नहीं करता है, जिसमें इंजन पे लोड पड़ता है, इंजन डैमेज हो सकता है। तो हमें वेट करना है कि वो कब 1 तक पहुंच जाए। देखो जैसे कि अब ये 1 तक पहुंच चुका है, तो अब हम अपनी गाड़ी को चला सकते हैं। एकदम स्लो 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 1 पे आता है, ये देखो। अब ये 1 पे आ चुका है, अब हम गाड़ी को चला सकते हैं।